अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप लोग क्या चैनल में करके आप लोग खैरियत से होंगे। हम भी खैरियत से आज देख सकते हैं इस्लामाबाद का मौसम बहुत तेज हवा चल रही थी। शाम के टाइम में सुबह बहुत गर्मी थी और अचानक आंधी आ गया। अच्छा मौसम हो गया इस्लामाबाद का। बहुत मजा आया, डॉल्फिन भी बड़ा लाया जाती है। बहुत तेज़ आंधी चल रही है इस्लामाबाद में। बारिश तो नहीं हो रही, दिन को शदीद गर्मी थी और अभी आंधी आई है बहुत ज़्यादा। हम लोग छत पे आए हुए हैं, गर्मी बहुत ज़्यादा थी इसलिए लाइट भी चली गई है और ऊपर हम इंजॉय कर रहे हैं। नहीं, हाथ अपने नापाक करो, छोड़ दो उसको, खुद ही खेलने दो। जैकी, हाँ जी, आप भी ठंडी ठंडी हवा ले लो। जैकी, क्या हुआ है? जब देखो तुम्हें खारिश हो रही होती है। बच्चे साथ वालों के खूब इंजॉय कर रहे हैं बारिश। हवा इतनी तेज है, कैमरा उड़ने लगा है। जैकी बोतल के साथ खेलेगा। बारिश स्टार्ट होने वाली है इसलिए हम नीचे जा रहे हैं। और हमारा चैनल को लाइक कर दे, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलना। ओके।